So hi, good morning everyone. Priya Nehra this side on the desk on behalf of Deepthi ma'am, Dr. Deepthi Verma. So I'll be your host today. I just suppose that you all will be supporting me, helping me out wherever I go wrong. Please correct me. You have got all the privileges for that. Thank you so much for being here in this meeting and listening to me. So we'll start with the Magically Heal Your Relationships chapter. For all those who are newcomers here, who are the new participants, we read two books here. Daily, we read two books. The first book that we are reading and will always be going on reading this book is The Magic, written by Rhonda Byrne. The second book keeps on changing. But for the time being, for this particular time, we are reading The Power of Your Subconscious Mind, that is authored by Dr. Joseph Murphy. So today we'll be reading the chapter, Magically Heal Your Relationships. That comes to be the 15th chapter of the magic book. We'll be reading that chapter. And this particular practice, this is a very beautiful practice. And it's a tough one also. I can understand that it's a tough one. It's very tough to mend your broken relationships. Hamari jitni bhi broken relationships hoti hain, sabke life mein kuch na kuch karvahat wale relationships kuch hoti hain. Irrespective of the fact ki wo kaisa relationship hai, kaun sa relationship hai, hoti hain sabke life mein. So now it is time to mend that relationship. Usko mend karna hai hum logon ne, taki hum logon ki zindagi jo hai, apne dreams ke bilkul paas ja sake, hum log apne sare ke sare dreams ko achieve kar sake. Right? So Rhonda Byrne ne बहुत ही इजी वे आउट दिया है हम लोगों को इसको हील करने का, किसी भी रिलेशन को हील करने का. एंड दैट इज द आंसर इज ऑलवेज द ग्रैटिट्यूड. राइट? सो बाय ग्रैटिट्यूड वी कैन मेंड, हील एंड रिपेयर एनी ऑफ द रिलेशनशिप्स दैट आर ब्रोकन राइट नाउ. सो रमन विल बी रीडिंग फॉर अस टुडे. सो या रमन, गो ऑन. यस, इज द स्क्रीन विजिबल टू ऑल? यस मैम. Okay, so start, Raman. Yeah. Good morning. Day 15, Magically Heal Your Relationships. We'll look in the picture. Here in the picture, we can see a photo frame rakha hua hai. Usme do persons ki photo hai. Aur uske aage ek candle jal raha hai. So aaj humne kya karna hai? Ye jo relation, ye jo photo hai, jinke saath bhi hum apne relationship ko करवाहट को दूर करना चाहते हैं, उसको रिपेयर करना चाहते हैं, इस फोटोग्राफ को एडहेसिव लगा के दोबारा जोड़ना चाहते हैं, वहां पर हम लोगों ने एक कैंडल रोशन करना है, जिसके कारण वो जो ग्रैटिट्यूड का जो इल्यूमिनेशन है ना, वो जो ग्लो है ना, वो हमारे ड्रीम लाइट को और भी ज्यादा, ड्रीम लाइफ को और भी ज्यादा नजदीक कर दे हमसे, सो दैट वी रीच देयर. This is a short way, you know. आप हमेशा हम लोग अपने dreams को achieve कर सकते हैं by clearing the mental blockages that we have, that we are carrying, that we all are carrying actually. So this is the thing. Let's go on. Raman, पढ़िए. If you have a difficult or broken relationship, are suffering from a broken heart, or hold any resentment or blame toward another person for anything, you can change it through gratitude. Gratitude will magically improve any difficult relationship, whether that person is a husband or wife, brother or sister, son or daughter, partner, boss, business client, work colleague, mother or father-in-law, parent, friend, or neighbor. When we are faced with a difficult relationship or a challenging situation in a relationship, in almost all cases, we are not in the least bit grateful for the other person. Instead, we are busy blaming the other person for the problems we have with them. And that means we don't have a shred of gratitude. Blame is never going to make a relationship better, and it's never going to make your life better. In fact, the more you blame, the worse the relationship gets, and the worse your life gets. Just a moment, Raman. Just a moment. Yeah. So we'll try to explain it a bit. So इसमें ना काफी confusion हो जाता है हम लोगों को ना, कि हम लोगों ने ये relationship किसके साथ करनी है, मतलब किसके साथ ये practice करनी है. I'm sorry. तो ये जो प्रैक्टिस है ना,
हम इन किसी भी रिलेशनशिप वाले जिसके साथ हमारा है हम सब कर सकते हैं. लाइक ब्रदर के साथ कोई प्रॉब्लम है, ब्रदर सिबलिंग राइवलरी काफी ज्यादा हो जाती है. आई कैन अंडरस्टैंड दैट. मतलब हमारे बीच में हमारे इवन लाइक इफ आई लुक एट माई सेल्फ माई लाइफ ऑल्सो, किसी और की लाइफ में भी अगर हम लोग देखें तो बच्चों में ना ये सिबलिंग राइवलरी काफी हो जाती है. छोटी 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 चीजों से शुरू होकर ना वो चीज बड़ी हो जाती है कई बार. सो हमने अगर अपने भाई बहन के साथ या अपने मॉम डैड के साथ अपने इन लॉज के साथ जो कि काफी ज्यादा सेंसिटिव एरियाज हैं हमारे लाइफ के, उनको अगर हमने बहुत ही अच्छे से कोई ब्रोकन रिलेशनशिप है मान लो, हम लोग मुंह से कुछ नहीं बोलते हैं. मतलब कोई भी रिलेशनशिप पता है ब्रोकन कब होती है या उसमें आपको आपको लगेगा कि यार कब उसको करने की जरूरत थी, कोई भी ऐसा इंसिडेंस हो आपके लाइफ में उस पर्टिकुलर रिलेशनशिप के साथ, बी इट योर ब्रदर बी इट योर मदर, कोई आपका कलीग हो सकता है, किसी ने आपके साथ कोई बदतमीजी करी हो वो बंदा हो सकता है, तो जब तक उस पर्टिकुलर फीलिंग के लिए आप याद करोगे आंखें बंद करके, अगर वो फीलिंग आप अगर वो वाला थॉट जो है वो वाला पर्टिकुलर मोमेंट जो है आपके मन के अंदर पेन लाता हो ना, किसी भी तरह का दर्द लाता हो, कोई कांटा चुभता हो ना, तो हमने उसको आज अपने अपना ये प्रैक्टिस करने के लिए चुनना है. वी हैव टू चूज वन दैट पर्सन एनी वन ऑफ दैट. उसमें से अगर मान लीजिए दो हैं हमारे लाइफ में ऐसे, तो दो में से एक को हमने चूज करना है और उनको हमने उनके उस उद्देश्य से हमने ये वाले प्रैक्टिस करनी है कि उनके साथ हमारा रिलेशनशिप मेंट हो गए और हम लोगों को हमारे मन में शांति होगी कि हम वी आर ऑल क्लियर नाउ, वी डू नॉट हैव दिस सेंसेशन ऑफ पेन व्हाइल थिंकिंग ऑफ दैट पर्सन. ओके, सो इस लिए हम लोगों ने ये वाला प्रैक्टिस करना है टू इम्प्रूव आवर ओन सेल्फ. उस इंसान का क्या होता है वो नेक्स्ट थिंग है, वो अलग बात है. सबसे पहले ये हमारे लाइफ के लिए जरूरी है कि हम उसे फॉरगिव करें. और ये फॉरगिव करने का मतलब ये नहीं कि भूल जाएं, भूलना तो नहीं है, हम लोग बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि हम लोग भूल नहीं पाते हैं, भूलना बहुत मुश्किल होता है उनको, लेकिन माफ करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. क्योंकि जब तक हम लोग माफ नहीं करेंगे ना तो हम लोग अपने ड्रीम्स के नजदीक नहीं पहुंचेंगे. आपने कभी ऐसा देखा होगा कि कोई मीटिंग होती है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्लाइंट आने वाला होता है, आप लोगों को पता होता है कि ये होने ही वाला है, दिस इज गोइंग टू हैपन, आपका एग्जाम बहुत अच्छा होने वाला होता है, लेकिन लास्ट मोमेंट में कोई ऐसा आंसर आ गया, ऐसा क्वेश्चन आ गया जिसका आंसर नहीं आता आपको. कई बार हम लोग अपने ड्रीम के बिल्कुल पास पहुंचकर ड्रिफ्ट हो जाते हैं. वो ड्रिफ्टनेस पता है क्यों आती है, वो हम लोग जो ड्रिफ्ट हो जाते हैं वो इसलिए कि कहीं ना कहीं हमारे माइंड में कुछ रिजेंटमेंट्स हैं, कोई कांटा चुभा हुआ है जिसको निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है. उस इंसान के लिए नहीं, उसके लिए मुझे नहीं पता कि कितना मायने रखता है वो चीज, लेकिन मैं अपने लिए करूंगी ये, सो दैट मैं अपने ड्रीम्स के पास पहुंच पाऊं, है ना. ड्रीम्स जो है ना हम लोगों को, ये एक ऐसा नहीं है कि ड्रीम्स हर कोई हर किसी इंसान के ड्रीम्स होते हैं. ड्रीम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू कीप अस गोइंग. अगर हम ड्रीम नहीं करेंगे तो हमें रास्ते का नहीं पता चलेगा ना कि हमको कहाँ तक जाना है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप ड्रीमिंग एंड टू गेट दैट ड्रीम यू नो अचीव, वी हैव टू क्लियर आवर पास्ट, वी हैव टू क्लियर आवर माइंड ऑफ ऑल दोस ब्लॉकेजेस. किसी भी इंसान के लिए जो आपके मन में है, हमारे मन में कई बार ये रौंडा बन बोल रही है ना कि वी इजिली ब्लेम अदर पर्सन, कि उसके कारण ऐसा हुआ था. अगर मेरे और मेरे मॉम के बीच में अगर रिलेशनशिप अच्छा नहीं है तो मम्मा की गलती थी, क्योंकि मम्मा ने मेरे को बचपन में बहुत पिटाई करी थी, इसलिए आज मैं उनको याद करके मुझे नहीं अच्छा लगता. लेकिन ऐसा नहीं है, दैट थिंग इज विद इन अस, राइट. तो हम लोगों को क्या करना है ना, उनके शूज में जाना है. वी हैव टू प्लेस आवरसेल्व्स इन देयर प्लेस. किसी भी इंसान के साथ कोई रिजेंटमेंट हो उसके साथ, देन वी हैव टू थिंक कि क्या वो चीज गलत थी इतनी ज्यादा जितना मैं सोच रही हूँ. इवन द थीफ हैज गॉट द रीजन टू स्टील, है ना. अब थीफ है, जो चोर है, वो चोरी करने अगर गया है, डाका डालने गया है, he has got a reason. उसके पास तो अपना एक सॉलिड रीजन होगा. आपको पता है वो हमारी पुरानी फिल्में में ना वो डाकुओं की स्टोरीज बहुत होती थी, डाकू मंगल सिंह एंड डाकू ये डाकू वो. तो उसमें क्या होता था ना, वो डाका डालने से पहले काली माता की फोटो के आगे वो सब करके एंड जय चामुंडा टाइप सब बोल के जाता था. मतलब क्या है कि मतलब ये इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उस चीज को फेवर कर रही हूँ. इसका मतलब है ही हैज गॉट हिज रीजंस. We all have got our reasons. So the person with whom our relationship is bitter, so he has got some reason behind that. So we have to go into his shoes right now at this moment today and think and write for him. So कैसे practice करनी है? वो तो हमें रौंडाबन बताएंगे आगे. तो हमने ऐसा करना है कि किसी और को blame करने के बजाय हमने अपने आप पर work करना है. हमें अपना चश्मा ठीक करना है.
सो दैट हमें सब कुछ ठीक नजर आए. हमें सब कुछ ठीक नजर आएगा तो ही हमारे अंदर जो वो अच्छी भावनाएं हैं जो हमें हमारे ड्रीम्स के हम लोगों को पास ले जाएगी, हमें हमारे ड्रीम्स को अचीव करने में हमारी हेल्प करेगी. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. वी डू नॉट हैव टू होल्ड दैट थिंग, होल्ड दैट पर्टिकुलर इश्यू इन आर माइंड. तो वो हमें फिर हमारी ड्रीम लाइफ से बहुत दूर कर देगा. ठीक है. सो यस रमन, गो ऑन. Whether it's a current relationship or a past relationship, if you harbor bad feelings towards another person, practicing gratitude will eliminate those feelings. Why would you want to remove your bad feelings about another person? Holding on to anger is like grasping a hot coal with the intent of throwing it at someone else. You are the one who gets burned. This is a quote by Gautam Buddha, and he is a founder of Buddhism. Bad feelings about another person burn your life, but gratitude will eliminate them. For example, if you have an ex-partner who is connected to you through your children and the relationship isn't good, look at your children's faces and realize that they wouldn't be alive if it wasn't your ex-partner. Your children's lives are one of the most precious gifts you have. Look at your children and give thanks to your ex-partner for their lives every single day, as well as bringing peace and harmony to the relationship. Through your example, you will be teaching your children the greatest tool for their life, gratitude. Or if you are suffering from a broken heart or grief due to a relationship having ended, you can use gratitude's magical power to transform your pain. Gratitude magically transforms emotional pain into healing and happiness faster than anything else. And the story of my parents is a perfect example of that. हमें बताया है कि ये जो इस तरह की जो डिफिकल्टीज होती है ना, ये खाली तब नहीं होती है कि जब हमारे को इस तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट आ गया किसी रिलेशनशिप में. वो एक बहुत बड़ा रीजन है, लेकिन सेकेंड रीजन, बहुत सॉलिड रीजन ये है कि वेन योर नियर एंड डियर वन पासेज अवे, you know, when he is not with you for the rest of your life, you know that my father or my mother is not with me right now. So उसके लिए क्या होता है ना, हम लोग बहुत ज्यादा डिस्पेयर में चले जाते हैं, बहुत ज्यादा दुख में चले जाते हैं, स्ट्रेस्ड हो जाते हैं. और उसके कारण, उस स्ट्रेस के कारण, ना सिर्फ हम अपने ड्रीम से दूर हो जाते हैं, बल्कि हमारा लाइफ जो है वो एक तरह से टर्मोइल में आ जाता है, बहुत ज्यादा परेशानी में हम लोग आ जाते हैं. इवन साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हो जाते हैं. आपको पता है ये जो, मतलब हमारे जो नियर एंड डियर वंस जब चले जाते हैं इस दुनिया से, तो उनके ग्रीफ में ना हम लोग कई बार इतनी ज्यादा इंग्रॉस्ड हो जाते हैं, हम लोग अपना घर परिवार सब कुछ भूल कर हम लोग उसी दुख में रहे रहते हैं. तो ये प्रैक्टिस आज उनके लिए भी हम लोग करनी है, कर सकते हैं. ठीक है, नंबर वन क्या है? नंबर वन हमने करना है कि किसी के, जिसके साथ हमारे दिल में कोई खटास हो, अच्छी खासी खटास है जिसके कारण हमारा रिश्ता टूटने की कगार पे है या टूट चुका है, उस टूटे हुए रिश्ते को हमने ठीक करना है फर्स्टली. सेकेंडली, वी हैव टू मेंड दैट रिलेशनशिप, दैट देयर इज अ वॉइड इन योर हार्ट, है ना. आपके बहुत नियर एंड डियर वंस हैं, आपके मम्मी पापा हैं, आपका कोई भाई बहन है, आपका बच्चा हो सकता है, राइट. तो जिसके साथ आपके इतनी ज्यादा ब्लड रिलेशन है या इस तरह का रिलेशन है जिसको भूल पाना नामुमकिन है. हम किसी भी इंसान को अपनी लाइफ में, जो हमारे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, उनको कभी भी भूल नहीं सकते, लेकिन हम उनकी अच्छी बातों को तो याद कर सकते हैं ना. उनकी अच्छी बातों को अगर हम याद करेंगे, वो क्या क्या करते थे हमारे लिए, अगर वो याद करेंगे, उसको ये याद करके ये सोचेंगे कि माई पेरेंट और मेरा जो नियर एंड डियर वन है, he has not gone anywhere, वो कहीं नहीं है, he still stays in this universe, right? Because हमने तो पढ़ा ही है ना कि energy can neither be created nor be destroyed. So आज वो transformation ले चुके हैं, वो हैं इसी दुनिया में, वो कहीं नहीं गए. उनकी यादें तो है ना हमारे पास, उनको, इनकी यादों को सोचकर हम लोग खुश हो लेंगे. वो ये, हम ये सोच लेंगे कि वो ये क्या क्या करते थे हमारे लिए, क्योंकि जब तक ये वाला जो ब्लॉक है ना, जो हम लोग नहीं निकाले ना,
तो तब भी हमारी लाइफ को मतलब बहुत ज्यादा हम लोग स्ट्रेस्ड होके कोई मेंटल डिजीज, हम लोग बहुत सारे लोग ना डिप्रेशन से भुगतते हैं, डिप्रेशन वाली दिक्कत आ जाती है, कोई इस तरह का न्यूरोटिक डिसऑर्डर आ जाता है, वो इसलिए होता है हमारे, आप लोगों को ये थोड़ा सा आउट ऑफ द वे टॉपिक है, बट हमारे यहाँ पर जैसे ये ट्रेंड है ना, बाहर भी है कि जैसे कोई गुजर जाता है तो हम वहां पर जाके बैठते हैं, उनको लाइट करने की कोशिश करते हैं, पता है उस टाइम हम लोग उसके कॉज पे नहीं वर्क करते कि क्या कॉज था, हम लोग इधर उधर की बातें करके उनका मन थोड़ा हल्का करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे ही वो 13-14 दिन बीत गए, उसके बाद सारे अपने अपने घर में चले गए, वो ग्रीविंग जो फैमिली होती है ना, वो फिर से उसे डिस्पेयर में चली जाती है। पता है हमें क्या करना चाहिए, हम लोगों को ये तो करना ही चाहिए, लेकिन उनकी काउंसलिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है उस टाइम पे। अगर उसकी उनकी काउंसलिंग देन एंड देयर हो गई, मान लीजिए कोई यंग पर्सन है, ये पास्ड अवे ड्यू टू हार्ट अटैक एंड ऑल, वी डू नॉट हैव टू गिव सो मच एनर्जी इनटू दैट हार्ट अटैक थिंग कि हार्ट अटैक। हमने ये सोचना है कि हमने बाकी के फैमिली को किस तरह से इस चीज से बचाना है, या उनको किस तरह से अवगत कराना है कि दिस वॉज द रीजन, है ना। तो हम लोगों को अपने हार्ट का चेकअप करवाना है, या फिर ग्रेटिट्यूड के जोन में हम लोगों ने रहना है, जो भी रहना है, हमने ये नहीं सोचना है कि भाई ऐसा हो गया तो, हमने वो दिन ना आए उसके लिए उनको काउंसल करना है, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कई बार हम लोग ये भी सुनते हैं ना कि किसी ग्रीफ, जैसे हमारे यहाँ पर नेबरहुड में अंकल के साथ हुआ था कि काफी बड़ी एज में उनके अंकल का ऐसे हो गया, तो अंकल ने क्या कहा, ही वेंट इनटू सो मच ग्रीफ कि ही हिमसेल्फ गॉट अ मैसिव हार्ट अटैक बिकॉज ऑफ दैट। तो उस समय क्या करना चाहिए था उनको, उस समय हम लोगों को काउंसिल करना चाहिए कि मत ठीक है, दिस इज हैपेंड, मतलब नो वन इज गोइंग टू स्टे फॉर एवर, यू नो, अगर हमारे अवतार भी हुए हैं तो वो भी तो गए हैं ना इस दुनिया से, वो कहीं और जाते नहीं है, वो इस दुनिया के, इस यूनिवर्स का पार्ट अभी भी है, हम मिलियंस ऑफ इयर्स पहले भी हम लोग इस दुनिया का पार्ट थे, इवन ह्यूमन बीइंग भी, जब हम लोग ह्यूमन बीइंग के फॉर्म में भी जब नहीं थे ना, तब भी वी स्टिल वर दिस पार्ट ऑफ दिस यूनिवर्स, मे बी वी वर अ स्मॉल स्पेक ऑफ अ स्टार, हम लोग वहीं से आए हैं, ये सारे के सारे जो हेवनली बॉडीज हैं, हम लोग उसी का पार्ट है, कहीं नहीं जाता कोई भी, इसी दुनिया में रहता है, राइट। तो हमने इस चीज को फील करते हुए हमने उनके भी पॉजिटिव्स को सोचना है, वो क्या क्या करते थे, वो कैसे इंसान है, उनकी मेमोरीज को हमने अपने दिलों में खुशी के साथ याद करना है, डिस्पेयर में नहीं जाना, हमने रोते नहीं रहना, मैंने अपनी लाइफ में ऐसा किया है एंड दिस प्रैक्टिस हैज वर्क्ड मैजिक, लाइक मैजिक फॉर मी, यू नो, मैं अपने पेरेंट्स को हमेशा खुश होकर याद करती हूँ कि ऐसे करते थे, वैसा करते थे, आई नेवर फील कि वो नहीं है मेरे पास अभी, मुझे ऐसा लगता है कि वो ही, दे आर स्टिल हियर, दे आर स्टिल अ पार्ट ऑफ दिस ब्यूटीफुल यूनिवर्स, कहाँ जाएंगे वो, तो यही मैं, दे हैव जस्ट गॉट देयर ट्रांसफॉर्मेशंस, राइट। तो हमारी एनर्जी जो है इसी तरह से ट्रांसफॉर्म होती है, हमारी जो नेगेटिव एनर्जी है ना किसी भी लव वन के लिए, उसको हमने पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, ट्रांसफॉर्म करना है, एंड दैट इज ईजी, रोंडा बर्न हैज गॉट अ वे आउट फॉर दैट। Let's study that. Yes, Ramana. My mother and father fell in love with each other virtually at first sight. From the moment they met, they were truly grateful to be with each other. And they had the most beautiful marriage I have ever seen. When my father died, my mother understandably suffered from enormous grief. After months of suffering, she began to use gratitude's magical power. And despite her immense grief and pain, she looked for things to be grateful for. She began with the past and she recalled all the wonderful times of happiness she had received through the decades with my father. Then she took the next big step and she looked for things to be grateful for in the future. One by one, she found them. She found or remembered things she had always wanted to do, but didn't have time to do when my father was alive. And with this courageous step of gratitude, opportunities to fulfill her dreams magically poured in, and her life became rich with happiness again. The magical power of gratitude gave my mother a new life. For today's magical practice, you are going to look for a hot coal that is burning your life and literally turn it into gold through gratitude. Choose one difficult, problematic, or broken relationship that you want to improve. It doesn't matter whether the person is currently in your life or if it's a past relationship and the person is no longer in your life. Sit down
and make a written list of 10 things you are grateful for about the person you have chosen. Think back up through the history of the relationship and list the great things about the person or the great things you received from the relationship. The easiest way to do this is to think back to the way things were before the relationship deteriorated or ended. If the relationship was never good, then think hard about any good qualities in the person because they are there. This magical practice. Just a moment, Raman. Just a moment, Raman. एक second. So इसमें हमने क्या करना है? आज की practice का Rondaburn ने बताया है कि वो दो किसी भी एक इंसान को लेना है. दो अगर हो तो हम लोग कल भी वो practice कर सकते हैं. Same practice को कल repeat कर सकते हैं. किसी भी एक इंसान को लेना है हमने हमारे life के, हमारे past life के. तो हम लोगों ने ये नहीं सोचना कि आज वो person है कि नहीं है. He may be alive or not right now. हमने उस इंसान के साथ अपने relationship को ठीक करना है ना, तो हमने we have to pick one person. एंड उसमें से हम लोगों ने गोल्ड निकालना है उस पर्टिकुलर रिलेशनशिप में से. हर रिलेशनशिप में होता है, जस्ट बिलीव मी. आप अगर आपका रिलेशनशिप कितना भी टॉर्मेंटेड हो किसी के साथ, आपके फ्रेंड्स हो, आपका कोई बेस्ट फ्रेंड हो सकता है जिसने आपको डिसीट किया हो, कोई आपका बॉयफ्रेंड हो सकता है, आपके मॉम के साथ आपका नहीं हो सकता है कोई रिलेशनशिप में कुछ खटास है, आपको लगता है कि भाई मेरी मम्मा ने हमेशा मेरे सिबलिंग को ज्यादा प्यार किया मुझसे, उनकी वो गलती थी, मान लो ये लगता है आपको. या मतलब हमारे हम सबके लाइफ में जो हमारे इन-लॉज के साथ रिलेशनशिप ना, सबके लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि बहुत स्मूथ एंड आउट नहीं होते हैं, कुछ ना कुछ खटास होती है. तो आज उनको भी हम पिक कर सकते हैं. वो ब्रोकन के कागार तक अगर है वो रिलेशनशिप, तो हमने उनको पिक करना है. तो इनको पिक करना है और उनके बारे में हमने ग्रैटिट्यूड के पॉइंट्स लिखने हैं. एंड आपको पता है हम लोग कई बार मेरे पास काफी कॉल्स भी आती हैं और मेरे फ्रेंड्स भी काफी सारे हैं जो इन बातों में बोलते हैं मेरे से, कैसा है, क्या करूं. मतलब मैं उस बंदे के लिए कुछ सोच ही नहीं पा रहा, कुछ इतना ज्यादा नेगेटिव भरा हुआ है उसमें, तो कोई पॉजिटिव है ही नहीं, मैं क्या लिखूं उसमें से. अरे जरूर होगा उसमें पॉजिटिव. आप उनके शूज में जाकर देखो, आप उनकी जगह अपने आप को प्लेस करके देखो. अगर तो ये रिलेशनशिप है, आप अगर कोई ऐसे इंसान को आप पिक कर रहे हो, द पर्सन हु इज नॉट देयर राइट नाउ, जिनके साथ आपके बहुत ही ज्यादा लविंग रिलेशनशिप थे, उनके लिए लिखना तो आसान है बहुत ज्यादा. आप लिख लोगे उनके लिए, आपको कितना ही रोना है आप लिख लोगे उनके लिए. लेकिन जिसके साथ आपके जो रिलेशनशिप है ना बहुत ज्यादा कड़वाहट की कागार तक है और जिनके साथ रिश्ता ऑलमोस्ट टूट चुका है आपका, ये टूट ही चुका है, उनके लिए निकालना ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. लेकिन स्टिल वी हैव टू डू दिस. आप जब भी ऐसा होना तो अपने ड्रीम लिस्ट को अपने सामने रखिए, राइट. आप अपने ड्रीम लिस्ट को सामने रखिए. आप ये सोचिए कि अगर मुझे यहां तक पहुंचना है ना, तो मुझे अपने जो पास्ट का ये वाला जो पर्टिकुलर जो रोड़ा है ना, इसको हमने निकालना है. रोड़ा का मतलब होता है कि डेटरेंट, कोई भी ऑब्स्टेकल है जो, उसको निकालना है, वो काटा निकालना है, तभी हम लोग इस ड्रीम के पास पहुंच पाएंगे. जब तक हम लोग इसको नहीं निकालते तब तक हम ड्रीम के पास नहीं पहुंच पाएंगे. आपको देखना तब आपको एनर्जी मिलेगी कि हाँ नहीं मैं सोचती हूँ कुछ ना कुछ तो मिलेगा जरूर. तो जिस पर्सन के लिए, जैसे मान लीजिए कोई आपका एक्स है, ठीक है, हमारा मान लीजिए कोई भी एक्स हो, तो उसके लिए हमारे मन में बहुत सारी करवाहट होती है. लेकिन अगर आपसे उनको कोई बच्चा है तो हम उस बारे में सोच सकते हैं ना. वी हैव टू लुक इनटू आवर किड्स आईज कि नहीं, आज ये तो उसी इंसान की देन है ना, उनके कारण ही तो आज मेरा बच्चा है मेरे पास. अगर मान लीजिए मदर इन लॉ के साथ कोई रिलेशनशिप आपका बहुत ज्यादा खराब है और उसको आपने ठीक करना है, लेकिन आपको कोई पॉइंट नहीं मिल रहा है, आप अपने हस्बैंड से तो प्यार करते हो ना, या आप अपने स्पाउस से तो प्यार करते हो ना. क्या वो इंसान होता इस दुनिया में अगर उसकी मॉम नहीं होती तो, या उसके फादर नहीं होते तो? नहीं होता ना. सो वी हैव टू थिंक अबाउट दैट. कुछ ना कुछ अच्छी चीजें आपको जरूर मिलेंगी और बहुत सारी मिलेंगी. सोचना पड़ेगा आपको, निकालना पड़ेगा. तो Rondaburn ने बहुत हेल्प करी है इसमें अपनी मॉम के बारे में बताकर कि मॉम उसके उनके मॉम डैड का बहुत अच्छा रिलेशनशिप था. तो पापा के पास आउट होने के बाद उसकी मॉम बहुत ज्यादा डिस्पेयर में और डिप्रेशन इस तरह. इवन Rondaburn की लाइफ की मैंने स्टोरी जब पढ़ी थी ना, उनको भी बहुत ज्यादा धक्का लगा था अपने पापा के जाने का. उन्होंने भी ये प्रैक्टिस करी है और उनकी मॉम ने इस बात को अपनी ग्रैटिट्यूड की जर्नी में वो थी उसमें आकर उन्होंने जब इस बात के बारे में सोचा ना, उसमें से अपने गोल्स सोचे कि मुझे क्या क्या करना था लाइफ में, लेकिन उस टाइम पे मैं ये चीजें नहीं कर पाई थी. अब उन्होंने करा, फिर जब उन्होंने किया, जब वो ग्रैटिट्यूड में आई तो उनका माइंड बिल्कुल शिफ्ट हो गया.
ऐसा नहीं कि वो अभी अपने उनके फादर अपने हस्बैंड से प्यार नहीं करती हैं, वो बहुत प्यार अभी भी करती हैं अपने हस्बैंड से, बट उन्होंने फिर अपने ड्रीम्स पे फोकस किया ना, उनके प्यार पे फोकस रहने दिया, ये नहीं सोचा कि वो चले गए इस दुनिया से, उनकी अच्छाइयों पे फोकस किया और अपने ड्रीम्स पे फोकस किया, तभी वो इस टर्मोइल से निकल पाई। उसके बाद आप देखना रोंडा बर्न ने अपने पेरेंट्स के बाद अपनी लाइफ का एग्जाम्पल लिया है, अपने जो एक्स हस्बैंड के साथ अपने रिलेशनशिप को सही करने के लिए उसका तरीका बताया कि उन्होंने क्या किया था, और हमारे लिए बहुत इजी कर दी है प्रैक्टिस कि हम कैसे कर सकते हैं। तो उन्होंने अपने हस्बैंड के बारे में ऐसी ऐसी, क्योंकि मैं ये कर चुकी हूँ प्रैक्टिस पहले भी, तो हाँ, उन्होंने अपने हस्बैंड के बारे में ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं कि हम लोगों को ये सोचने में हमें वी विल गेट एस्टोनिश्ड, यू नो, कि ऐसे कैसे, मतलब अगर वो इंसान इतना अच्छा था तो आपका रिलेशनशिप टूटा ही क्यों? लेकिन वो रिलेशनशिप अगर टूटा है ना तो उसका तो कोई रीजन रहा ही होगा ना। हमने क्या करना है, उसमें से भी पॉजिटिव्स निकालना है। हम लोग इससे पहले भी एक प्रैक्टिस कर चुके हैं ना कि टर्निंग मिस्टेक्स इनटू ब्लेसिंग्स, कि हम लोगों ने नेगेटिव जोन में से ब्लेसिंग्स निकालनी थी। आज ये प्रैक्टिस उसी तरह की प्रैक्टिस है, लेकिन उससे थोड़ी सी ज्यादा टफ है, क्योंकि ब्रोकन रिलेशनशिप को हमने मेंड करना है। तो इसमें उन्होंने सिंटैक्स जो बताया है, सिंटैक्स यानी कि किस तरह से लिखना है, जो ये बताया उन्होंने कैसे बताया है कि आपने क्या करना है, नाम लिखना है पर्सन का, देन ग्रैटिट्यूड फॉर व्हाटएवर दैट इज। मतलब उन्होंने जैसे बाकी के प्रैक्टिसेस थे ना, उसमें पहले थैंक यू से हम लोग उसको प्रीफिक्स करते थे, थैंक यू दिस पर्सन फॉर दिस, थैंक यू दिस पर्सन फॉर दिस, लेकिन चूंकि ये ब्रोकन रिलेशनशिप है, इसमें खटास ज्यादा है, तो उन्होंने हम लोगों का काम आसान कर लिया कि भाई ऐसे इंसान को थैंक यू बोलना पहले मुश्किल होता है, इसलिए उन्होंने पहले अपने हस्बैंड के लिए पहले थैंक यू नहीं लिखा, उसको नेम आया पहले, फिर आई एम ग्रेटफुल फॉर व्हाट आएगा, है ना। तो इस तरह से हमने लिखना है इस चीज को, इस प्रैक्टिस को। पढ़ो प्रमन, This magical practice is not about who is right or wrong. No matter what you feel someone has done to you, no matter what someone said or didn't do, you can magically heal the relationship and you don't need the other person in order to heal it. There is gold in every relationship, even the difficult ones. And to bring riches to all your relationships and your life, you have to find the gold. As you dig and discover a nugget of gold, write it down, address the person by name, and express your sentence in gratitude. Name, I'm grateful for what? Number one, Paul, I'm grateful for our time together. While our marriage did end, I learned a lot. I'm so much wiser today. And I use what I learned from our marriage in many of my relationships today. Number two, Paul, I am grateful for everything you did to try and make our marriage work. Because 10 years of marriage means you did try. Number three, Paul, I am grateful to you for our children. The joy I receive from them every day could not be without you. Number four, Paul, I'm grateful to you for the hard work and long hours you put in to support our family while I was at home taking care of our children. It was a big responsibility to have all of us dependent on you. So thank you. Paul, I'm grateful to you for the precious moments I had with our children as they grew up. I got to see our children talk and walk for the first time. And I know you didn't have that opportunity. Number six, Paul, I'm grateful for your support when I went through a difficult time of grief and loss. Number seven, Paul, I'm grateful to you for the times when I was sick and you did your best to take care of me and the children. Number eight, Paul, I'm grateful for the great times we had, and we did have many. Number nine, Paul, I'm grateful that you want to continue to be a father to our children. Number 10, Paul, I'm grateful for your support and the time you want to give to our children. I know they mean as much to you as they do to me. By the time you have finished your gratitude list of 10 things,
you should feel much better about the person and the relationship. The ultimate point you want to reach is where you don't have any bad feelings toward the person anymore, because it's your life that is harmed by those feelings. Every relationship is different, and if need be, you may choose to repeat this magical practice over several days until you reach the point where you don't have any bad feelings toward the person anymore. If you are using gratitude's magical power to improve a current relationship, you will see the relationship begin to change miraculously before your eyes. It only takes one person to magically change a relationship through gratitude, but it is the person who uses gratitude who receives the benefits in their whole life. If you choose a past relationship where you are not in contact with the person anymore, you will feel a peace and happiness fill you. And at the same time, you will see other current relationships in your life magically improve. In the future, if a relationship becomes challenging, remember to use this magical practice immediately. You will stop the difficulties before they get any bigger. And instead, you will increase the magic in the relationship. Magic practice 15, magically heal your relationships. Number one, count your blessings. Make a list of 10 blessings. Write why you are grateful. Reread your list, and at the end of each blessing, say thank you, thank you, thank you, and feel as grateful for that blessing as you can. Number two, choose one difficult, problematic, or broken relationship that you want to improve. Number three, sit down and make a written list of 10 things you are grateful for about the person you have chosen. Write it down in the following way. Name, I'm grateful for what? Number four, just before you go to sleep tonight, hold your magic rock in one hand and say the magic words, thank you, for the best thing that happened during the day. Thank you so much, Raman. You read it so beautifully. Thank you so much. Thank you so much. I really love you. Okay. हमने इस प्रैक्टिस के बारे में समझ तो पहले लिया था, लेकिन जस्ट एक बार और देख लेते हैं कि कैसे, मतलब ब्रोंडावन को आप देखिए कि किस तरह से उन्होंने अपने हस्बैंड के बारे में, जिनके साथ उनके बहुत ही ज्यादा खराब रिलेशनशिप रहे होंगे, उनके लिए भी उन्होंने कितनी ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं कि हमें सोचने पे मजबूर कर देते हैं कि अगर इतना ही अच्छा था तो छोड़ा क्यों भाई, राइट? तो ऐसा हमने भी करना है उस इंसान के साथ जिसके साथ हमारे रिलेशनशिप बिल्कुल टूट चुके हैं, उनके साथ हमने करना है, ठीक है? हमारा कोई एक्स हो सकता है, आपने उसके बारे में लिखना है. Now comes the question कि लिखना क्यों जरूरी है? हम तो वैसे मन मन में भी तो कर सकते हैं. नहीं, लिखना जरूरी है. आपको पता है कि हम लोग ड्रीम्स एंड गोल्स को रोंडावन शुरू में क्यों लिखवाती है? हम लोग उनको मन में भी तो रख सकते हैं. वी ऑल हैव, अगर हम किसी के बारे में पूछे ना, तो जो लोग नहीं लिखते हैं ना, आपको पता है कि there's a statistics कि जो लोगों ने अपने गोल्स के बारे में नहीं लिखा होता ना, only 4% of those people achieve those dreams, जिन्होंने नहीं लिखा होता. आप 4% लोग ही अचीव कर पाते हैं, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन वाले होते होंगे, खाली वो ही अचीव कर पाते हैं. बट इन द कॉन्ट्रारी, जो लिखते हैं ना अपने ड्रीम्स को, अपने गोल्स को, वो उनमें से 50% लोग उस चीज को अचीव कर लेते हैं. कितना वाइड डिफरेंस है ना. और ऐसा करके क्या है, हम लोग अपनी ड्रीम्स के नजदीक पहुंच जाते हैं और अचीव कर लेते हैं. तो हम लोग उन 4% में से नहीं बनेंगे, हमने तो रेस्ट ऑफ द 50% के और उस बनना है. और उस 50% को 100% में पता है कैसे कन्वर्ट करना है? हमने गुड जोन में रह के, हमने गुड फीलिंग जोन में रहकर उसको कन्वर्ट करना है, उस 50% को भी 100% में. तो इसलिए हम लोगों के लिए लिखना जरूरी है. जब तक हम लोग लिखेंगे नहीं ना, तो वो एनर्जी नहीं आती है. रोना आएगा, धोना आएगा, कुछ भी आएगा, साइड में बैठेंगे, सोचेंगे, टाइम देंगे, लेकिन लिखेंगे, जरूर लिखेंगे.
अगर हम लोग ये बात को लेके अनकंफर्टेबल है कि कहीं कोई हमारा लाइक होता है ना, कई बार अभी वांट टू कीप दिस कीप दैट थिंग अ लिटिल बिट प्राइवेट कि कोई पढ़ ना ले. कई लोग ऐसे होते हैं कि जो पूछते हैं कि भाई मैं अपना जो चीजें है ना, जो भी जर्नलिंग नहीं करनी चाहती मैं, वो इसलिए नहीं करना चाहते क्योंकि उनको लगता है कि भाई कोई पढ़ लेगा या इस तरह से. तो उसके लिए हमारे पास तरीके हैं और भी कि हम लोग कोई ऐसा डिजिटल डायरी कर सकते हैं जिसमें हम लोग लिख के लॉक कर दे. लेकिन वो अलग चीज है. लेकिन इसको जब हम लोग पीस ऑफ पेपर पे लिखते हैं ना, उसको आप फाड़ के फेंक दो, थैंक यू बोल के उसके बारे में लिख के आप फाड़ के फेंक दो. कर सकते हैं हम लोग ये. सो नाउ हम लोगों ने ऐसा करना है, हैंस फोर्थ वी आर नॉट गोइंग टू कीप एनी बैड फीलिंग्स फॉर एनी वन. और जो हम लोगों में से बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स ऐसे भी होंगे जो कि बहुत दिनों से ये प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये पर्टिकुलर प्रैक्टिसेस, तो उनके मन में उनको ऐसा लगेगा कि कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसके साथ मेरे रिलेशनशिप इस कगार तक है कि टूटे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने पहले वो प्रैक्टिस कर चुके हैं. तो उनके लिए क्या करना है ना, उन्होंने अभी किसी रिलेशनशिप में कुछ खटास शुरू हुई. मान लो बच्चे, कई बार बच्चे ना कुछ बोल देते हैं हम लोगों को और हमें बहुत बुरा लगता है. हमारे अपने बच्चे हैं, उनके साथ रिश्ते टूटे थोड़ी हैं. लेकिन उस कॉन्फ्लिक्ट को डिसॉल्व करने के लिए ना, उस कॉन्फ्लिक्ट को हम लोगों को हटाने के लिए उसके लिए प्रैक्टिस करेंगे. फिर अगर कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसके साथ हमारा रिलेशनशिप बिल्कुल टूट चुके हो या खटास देते हो या पेन होता हो, ऐसा कोई इंसान अगर नहीं है हमारे लाइफ, तो जिनके साथ थोड़ी बहुत होता ना कॉन्फ्लिक्ट आ गया, कभी किसी सिचुएशन में अनबन हो गई है अच्छी खासी, तो उसमें हम लोग ये चीज को कर सकते हैं. तो जैसे महात्मा बुद्धा का कोट आया था, इतना ब्यूटीफुल ये कोट, तो मतलब मुझे बेस्ट लगता है महात्मा बुद्धा का, कि इफ यू आर होल्डिंग ऑन टू एनी ग्रज ना, आप कोई भी एंगर, कोई भी ग्रज अपने लाइफ में, अपने मन में किसी के लिए होल्ड करते हो ना, तो उस इंसान का कोई गलती, मतलब उस इंसान को कोई क्षति नहीं पहुंचाता, वो उस इंसान को कोई नुकसान नहीं करता. पहले वो आप ही का हाथ जलाएगा ना, दैट्स लाइक होल्डिंग अ बर्निंग कोल ऑन योर हैंड्स, राइट. तो हमने वो नहीं करना है, वो कोयला ना तो किसी और को मारना है हमने, ना तो अपने हाथ जलाने हैं हमने. तो हमने इसीलिए ये वाली प्रैक्टिस जरूर जरूर करनी है. कई लोगों से ना ये प्रैक्टिस नहीं की जाती, बट वी हैव टू गिव इट अ ट्राई. हमने ये करना है, तभी हमारी जो ड्रीम लाइफ है ना, हम लोगों को मिल पाएगी और हमें शांति मिल पाएगी. यू विल बी एट पीस विद दैट पर्सन. और पता है क्या, अगर वो इंसान नहीं है इस दुनिया में तो ठीक है, उसके साथ आपने सॉर्ट कर लिया अपना रिलेशन, ठीक है. लेकिन अगर वो इंसान है इस दुनिया में ना, और वो उसके लिए, उसके साथ आपने अपने रिलेशन, तो उस इंसान के मन में भी तो आपके लिए खटास होगी. हमें कभी भी अपनी गलती नहीं दिखती है. कभी दो पार्टीज आई ना, मतलब दो जनों का झगड़ा हुआ ना, तो आप जिसकी बात आप सुनोगे ना, उसी का आपको पॉइंट हमेशा पर लगेगा कि इसकी गलती नहीं है, उसकी गलती है, राइट. तो उस इंसान के लिए मन में भी आपके लिए कुछ ना कुछ तो होगा. तो आपको पता है, ऐसा करने से ना हमारे मन में तो क्लियर होगा ही होगा, लेकिन साथ में वो वाली वाइब्स जो है ना, उस इंसान तक भी जाती हैं. वो एनर्जी और वाइब्रेशंस जो है ना, ट्रैवल सो फास्ट, एंड इसके कोई भी टाइम एंड स्पेस रियलिटी नहीं होती है. मतलब आप विद इन थॉट्स, मतलब आप तुरंत के तुरंत वो थॉट्स, वो वाइब्स जो है ना, वो उस इंसान तक पहुंच जाती है. हूएवर इट इज, कोई भी हो, कोई एक्स भी है अगर मेरा, तो उसके साथ भी मैं अपने रिलेशनशिप को ना स्मूथ करना चाहूंगी. ऐसा नहीं है कि वो मेरी लाइफ में वापस आ जाए, वापस नहीं आना है उसने, लेकिन जहां भी वो एट पीस रहे, वो अपने लाइफ में खुश रहे, मैं अपनी लाइफ में खुश हूँ. तो इस तरह से हमने करना है. तो रोंडा बर्न ने इतने ब्यूटीफुली अपने हस्बैंड का एग्जांपल यहाँ पर दिया है कि अपने रिलेशनशिप को ऐसे बोला है कि ठीक है, उसका हस्बैंड, पता है जैसे स्टोरी में उसके यही है कि उसका हस्बैंड मतलब दिनों तक घर नहीं आता था, उनका ध्यान भी नहीं रखता था, लेकिन उसने ये देखा वो कमाता तो था ना, फाइनेंशियली तो सपोर्ट कर रहा था ना उसको. इस तरह से उन्होंने बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन में पहुंच कर जाकर उस पर्टिकुलर रिश्ते से भी ना, उसमें से भी उसने गोल्ड निकालने की कोशिश करी है, जो कि हमने भी आज करनी है, ठीक है. जो भी उन्होंने एग्जांपल्स दिए, अगर आपको लिखने में कोई डिफिकल्टी आए, समझ में नहीं आए कि क्या लिखें, तो हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर को खोल के, बुक हमारे पास सबके पास ही है, हम लोग इसको खोल के एक बार देखेंगे. या फिर हम लोग, हमारे पास अब एक और सुविधा है कि हम रिकॉर्डिंग्स देख सकते हैं, तो हम रिकॉर्डिंग को खोल कर देखेंगे कि क्या कैसे करना है, रोंडा बर्न ने कैसे लिखा था. तो हम लोग उससे बिल्कुल क्यूज ले सकते हैं, हम लोग भी ऐसे कुछ लिख सकते हैं. लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप लोग ये सोचें कि उसके कारण, उस इंसान के कारण आपके लाइफ में कुछ अच्छी चीजें हैं, उन अच्छी चीजों पे फोकस करें बजाय कि उस पर्सन के रॉन्ग डीड्स पे, राइट. और अगर कोई इस तरह का रिलेशनशिप है कि नियर एंड डियर वन पास अवे हो चुका है, उसके बाद मैंने अपने लाइफ में देखा है ना, अपने फ्रेंड्स को देखा है, तो ऐसा कुछ अगर हो जाए ना, वो बहुत ज्यादा आपको टॉर्चर करता है अंदर ही अंदर. आपको पता है कैसा लगता है कि आप रोना नहीं चाहते हो, लेकिन अपने आप ही आंसू आए जाते हैं आपके. आप हो सकता है अपने फ्रेंड्स के साथ बैठे हो, लेकिन
हमेशा आप आप लूज कर देते हो उनका, उस मोमेंटम को लूज कर देते, ग्रुप में क्या बातें हो रही हैं, कैसे बात कर रहे हैं, आप क्या करते हो, आपके दिमाग के बैकग्राउंड में वही चलता रहता है कि वही उस पर्सन की यादें आते हैं, क्योंकि आपसे बहुत ज्यादा प्यार था ना उनको इसलिए. लेकिन हमने उसी चीज को सुलझाने के लिए प्रेजेंट मोमेंट में रहना है, और प्रेजेंट मोमेंट पर रह के हमने अपने पास्ट को क्लीन करना है. तो रोंडा बर्न ये क्या करवा रही है, हमें पास्ट को क्लीन करवा रही है, पास्ट को वो काफी ज्यादा हद तक क्लीन करवा चुकी है. अभी हमारे ड्रीम्स के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, जो जितने भी प्रैक्टिसेस है ना, जो कि 13th डे के बाद जो आ रहे हैं, वो हमारे ड्रीम्स को अचीव करने के लिए हमारे हाथों में जैसे पकड़ा के आ रहे हैं कि ये बाबा ये तुम्हारे ड्रीम है और ये तुम लोग इस तरह से अचीव कर सकते हो. सो शी हैज टोल्ड अस द वे टू अचीव दोज ड्रीम्स, एंड दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बट द टफेस्ट प्रैक्टिस टू डू. एंड हम लोगों को तो पता ही है, हम लोगों ने अपने कम्फर्ट जोन को तोड़ के उससे बाहर निकल के वी हैव टू डू दिस राइट. So yeah, so this is the practice that we have to. I just suppose that I'm clear in this ki aap logon ko samajh mein aa chuka hoga kaise karna hai ye practice, hai na? Kis tarah se karna hai? Rhonda Bhatt ne bhi bahut acche se samjha liya, aur maine bhi aapko bataya ki jis tarah se agar maan lijiye koi aisa bahut zyada broken relationship nahi hai, kuch thode bahut conflicts hai kisi ke sath, uske sath bhi wo conflicts hum log is tarah se resolve kar lete hain, right? To ye hamari aaj practice hai. सबसे पहले ऑब्वियसली काउंट माई ब्लेसिंग्स है, अपने 10 ब्लेसिंग्स को लिखिए. 10 ब्लेसिंग्स को लिख के उसको री रीड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अगेन ये लिखना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें अपने ड्रीम्स चाहिए, किसी भी सूरत में हमें अपने ड्रीम्स चाहिए. हम लोगों की जिंदगी जीने की जो इच्छा है ना, वो ड्रीम्स के फुलफिलमेंट पर ही आती है, राइट? हमें इट्स अ कंटिन्यूअस रन, यू नो, टू गेट द ड्रीम्स अचीव. सो हम लोगों को लिखना पड़ेगा. सो हमने लिखे काउंट माई ब्लेसिंग्स. लिखने के बाद अगेन उसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की जो रिसर्च था ना, यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया है, उसका रिसर्च था ये कि आप उसको कॉपी पेपर पे उतारते हो ना, जब अपने ड्रीम्स को या अपने जो ब्लेसिंग्स है उनको जब उतारते हो, लिखते जब हो, तो उसकी एनर्जी इतनी इंक्रीज हो जाती है. हो गई. उसके बाद हाउ ऑफन यू सी दोज थिंग्स, आप अपने ड्रीम्स को दोबारा कितनी बार देखते हो, हाउ ऑफन यू सी दोज ब्लेसिंग्स, आप उसको दोबारा से पढ़ो, रीरीड करो उसको. उसके बाद हर किसी सेंटेंस के बाद आपने थैंक यू करना है, राइट? ये हमारी काउंट माई ब्लेसिंग्स, जो हमारी पहली प्रैक्टिस है, राइट फ्रॉम द डे वन, और लाइफ लॉन्ग प्रैक्टिस है ये हमारी. उसके बाद सेकंड, कोई भी एक डिफिकल्ट रिलेशनशिप हमने आज चूज करनी है, उसके बारे में हमने 10 पॉइंट्स लिखने हैं. मुश्किल होगा लेकिन लिखना है, प्लीज लिखना आप लोग. और उसके बाद रात को हमने मैजिक रॉक प्रैक्टिस करनी है. मैजिक रॉक में यही है कि मुट्ठी में हमने पत्थर को लेना है, सारे दिन के जो भी हमारे साथ हुआ है, जो भी अच्छी अच्छी बातें हुई हैं, माइंडेड गलत बातें भी होंगी हमारे साथ, है ना? तो ये राइट और रॉन्ग का तो एक बैलेंस ही होता है ना, हमारा ब्रेन है, हमारा माइंड है, राइट और रॉन्ग दोनों तरह की चीजें होंगी, लेकिन वी हैव टू फोकस ऑन द गुड थिंग्स दैट हैपेंड टू अस, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. हम लोग अगर ये सोचने बैठे कुछ ऐसा अच्छा तो हुआ ही नहीं है, थोड़ा अच्छा तो हुआ होगा ना, क्या पता जो सब्जी बनाई है वो बहुत टेस्टी लगी हो आपको, उसका लिख लो. क्या पता जो कुरियर आया हो आपके पास, वो कुरियर वाला भैया जो था बहुत ही अच्छा था, उसने बहुत अच्छे से डील किया, उसने आपको, आपने उसको एक ग्लास पानी पिलाया ना, आपको खुद को अच्छा लगा, तो उसके बारे में मतलब उस किसी भी तरह का कोई चीज, आपको कोई गिफ्ट मिली हो, कोई छोटी से छोटी अचीवमेंट मिली हो, आपके बच्चे ने आपको आई लव यू मॉम कहा हो, बच्चे को स्कूल से स्टार मिला हो, कुछ भी हो, आपने बस उसमें से उन पर्टिकुलर जो भी चीजें हुई उनमें से एक अच्छी चीज, दो अच्छी चीज उनको निकालना, अच्छी अच्छी चीजों को निकालना, नेगेटिव चीजों पे फोकस नहीं करना. नेगेटिव पे फोकस करेंगे तो नेगेटिविटी बढ़ेगी, अच्छाई पे फोकस करेंगे तो ऑब्वियसली अच्छाई बढ़ेगी. तो क्या होगा, हम लोग अच्छी यादों के साथ रात को सो जाएंगे और कल को फिर हम लोग सुबह उठेंगे अच्छे से माइंड को फ्रेश करके, फिर हम लोग वही काउंट में ब्लेसिंग लिखेंगे और अगले चैप्टर के लिए तैयार हो जाएंगे, ठीक है? सो यस, दिस concludes our 15th chapter of the magic book. Now we'll go to the power of subconscious mind. And thank you so much, Raman. So the power of subconscious mind is here. And Meetu ma'am is going to read this for us. Jyoti, I have seen aapka hand raised hai. Hum log baad mein kar lete hain isko, ye wala chapter karke, fir hum log baad mein questions le lete hain, hai na? So yes, in this chapter, द पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड में हम लोग जो ये पढ़ रहे हैं ना, वो फियर्स के बारे में है. अगेन ये वाला जो चैप्टर है ना, हमने जो चैप्टर आज वो पढ़ा है, रोंडा बर्न का जो चैप्टर पढ़ा है मैजिक बुक में, उससे काफी ज्यादा रिलेटेड है.
हम लोग इस पे भी अपने फियर्स जो है वो हमें हमारे ड्रीम्स तक नहीं पहुंचने देते हैं. वो फियर्स जो है हमें अपने कंफर्ट जोन में ही कंफाइंड करके रखना चाहते हैं. वो हमें ब्रीद नहीं करने देते हैं हमारे फियर्स. और वो हमारे फियर्स होना वो इम्पोर्टेंट पता है कैसे है. इट कैन लाइक यू कैन काउंट बैक टू द पास्ट. जब हम लोग हमारे हमारे जो माइंड में जो फियर्स थे जो नॉर्मल फियर्स थे ना, आप देखना किसी भी बच्चा है छोटा सा, आपका भी छोटा बच्चा सो रहा होता है ना, तब आप देखना वो अचानक से उठ जाएगा. कोई आवाज सुने ना वो अचानक से उठ जाएगा. तो उस छोटे बच्चे को क्या डर है? उस छोटे बच्चे को ना जो इन्फेंट पैदा हुआ है ना उसको किस चीज का डर है? उसने तो कुछ भी नहीं करना ना, खाना पीना सोना ऐश करनी है, मतलब ज्यादा टाइम सोता है वो. उसको किस बात का डर है? उसको इस बात का डर है कि मतलब मुझे गिरना नहीं है. कोई आवाज शोर आ जाए तो उससे डर जाता है वो. अनदर थिंग इज अगर वो एज पे आ जाए ना किसी भी मतलब से मान लो बेड के एज पे आ जाए तो उसको ये डर होता है कि कहीं मैं गिर ना जाऊं. तो फॉलिंग का डर है और नॉइज का डर होता है. हर किसी इंसान को डर होता है इस चीज का. बच्चे को इन्फेंट को मतलब आप देखिए ना, हम लोग जिसे बोलते हैं ना बेली ब्रीदिंग करनी चाहिए, तो हम लोग बच्चों से अपने लाइफ को कोरिलेट करके देखेंगे ना तो वो चीज है जिसके साथ हम लोग पैदा हुए हैं. बच्चा जो है वो बेली ब्रीदिंग करता है. जब वो सोता है आप देखना उसका पेट ऊपर होता है और फिर जैसे सांस अंदर की तरफ लेता है उसका पेट ऊपर होता है. जैसे सांस छोड़ता है तब पेट उसका नीचे जाता है. तो बेली ब्रीदिंग की प्रैक्टिस हम लोग कब करते हैं? जब हम लोग डिप्रेस थॉट्स में होते हैं. तब मैम ने भी हमें बॉक्स ब्रीदिंग सिखाया गया कि हमने अपने पेट से सांस लेना है. इनहेल करते टाइम हमारा पेट आगे जाए और एक्सहेल करते टाइम हमारा पेट अंदर की तरफ आए. राइट, ये तो वो ब्रीदिंग टेक्निक हुई. अब जो फियर के साथ जो हम लोग दो फियर्स के साथ हम लोग पैदा होते हैं ना, एक तो नॉइज का फियर होता है, एक फॉलिंग डाउन का फियर होता है. कहते हैं ना कि जैसे हम लोग एक बहुत बड़ा टर्म्स होता है, आई फेल इन लव विद यू, मैं तुम्हारे प्यार में गिर गई. मतलब दैट्स बहुत ही ज्यादा बेसिक चीज की मतलब मैं गिर गई. तो वो गिरने वाली फीलिंग एक बहुत बड़ा फियर है. तो इसके बाद अभी हम लोगों ने बाकी के जितने भी फियर्स है ना हमारे लाइफ में, मान लीजिए पब्लिक स्पीकिंग का फियर है, मान लीजिए कैमरा को देख के बोलने का फियर है, मान लीजिए स्विमिंग का फियर. जैसे डॉक्टर मर्फी ने भी बताया था अपना, बहुत सारे लोगों को क्लॉस्ट्रोफोबिया होता है. क्लॉस्ट्रोफोबिया का मतलब है कि आप एनक्लोज सर्फेसिस में लिफ्ट में जाके आपको मतलब डर लगता है लिफ्ट में जाने से. कई लोगों को ना एस्केलेटर से डर लगता है पैर रखने में. वो मैंने बहुत लोग देखे हैं, जैसे हम लोग जाते हैं ना तो कई लोग उनका हाथ पकड़ के लेके जाना होता है. तो ये जो फियर्स है ना ये हमें लिमिट करते हैं. हमारा जो एक ब्रेन प्रिमिटिव ब्रेन है ना जो एमिग्डाला है, उससे ये सारे के सारे फियर्स जो छोटे वाले आते हैं. और विद द पैसेज ऑफ टाइम जैसे जैसे हमारे लाइफ में नए नए चीजें आएंगी, हम लोग उनको और भी ज्यादा अपने दिमाग में डालते जाते हैं. लोग डालते हैं और हमारे दिमाग में डल जाती हैं. तो डॉक्टर मर्फी इसमें यही बता रहे हैं कि हमें अपने किसी भी फियर से हाउ टू गेट रिड ऑफ दैट फियर, दैट वॉट एवर फियर वी हैव राइट नाउ, हाउ टू गेट ओवर विद दैट. तो हम लोगों ने किस तरह से अपने कंफर्ट जोन से, फियर क्या करता है? फियर हमें कंफर्ट जोन में ही रखने को करता है. वो हमारे जो कहते हैं ना हमारे उड़ान को रोकता है एक तरह से. इट डजंट अलाउ अस टू फ्लाई. तो हमें क्या करता है, उसने लिमिट किया ना. हमने क्या करना है, अपने फियर से जीतना है, डर से जीतना है, क्योंकि डर के आगे ये जीत है. राइट, सो यस मीतू मैम, लेट्स स्टार्ट. एग्जामिन योर फियर्स से. एग्जामिन योर फियर्स. द प्रेसिडेंट ऑफ अ लार्ज ऑर्गेनाइजेशन टोल्ड मी that when he was a salesman, he used to walk around the block 5 or 6 times before he called on a customer. The sales manager came along one day and said to him, "Don't be afraid of the boogeyman behind the door. There is no boogeyman. It is a false belief." The manager told him that whenever he looked at his own fears, he stared them in the face and stood up to them, looking them straight in the eye. Then they faded and shrank into insignificance. Yes. एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन था जो सेल्समैन है, जो हम लोग सेल्समैन को देख के परेशान हो जाते हैं कि सेल्समैन आ गया, दरवाजे बंद करो, क्या यार वो अपना सामान बेचने के लिए आ गया, दोपहर को नींद में जगा दिया. लेकिन एक सेल्समैन ऐसे भी होते हैं, मतलब बहुत सारे सेल्समैन ऐसे होते हैं, उनको भी अपने कंफर्ट जोन से निकालना पड़ता है आपके डोर को नॉक करने के लिए. उनको भी नहीं अच्छा लगता कि आपको डिस्टर्ब करें और आपके आगे आके बोलें अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए, इतना ज्यादा बोलें
उसको भी ये पता है कि वो लेगा नहीं, कोई भी सेल्समैन घर पे आए हम लोग बहुत इजीली एक तो उनको घुसने नहीं देते हैं, सेकेंडली क्या करते हैं हम लोग सोचते हैं, हम लोग हमारा दिमाग ही ऐसे काम करता है कि मुझे ये चीज नहीं चाहिए, थर्डली अगर कोई चीज पसंद भी आ जाए तो बहुत ज्यादा बार्गेन करते हैं, तो उन लोगों के दिमाग में भी तो ये फियर होता है ना कि कैसे मैंने डील करना है कोई कस्टमर के साथ। तो यहाँ पर एक इंसान एक पर्सन की बात की जा रही है जो कि नए नए सेल्समैन थे, बहुत बड़ी कंपनी में काम करते थे, तो उनको डोर टू डोर जाके मार्केटिंग करना था अपने प्रोडक्ट के लिए। तो वो क्या करता था, वो स्ट्रीट में जाके ना चक्कर काटता रहता, इस घर से उस घर, इस घर से उस घर। उसको ये फियर था कि मैं जाऊंगा वो पर्सन दरवाजा खोलेगा मुझे उल्टा पुल्टा बोलेगा, मेरा सामान नहीं लेगा, मैं जिस उद्देश्य से आया हूँ सामान बेचने के लिए आया हूँ ना अपना, मुझे अपना एक टारगेट मीट करना है लेकिन मैं कर ही नहीं पाऊंगा क्योंकि सारे मुझे देखकर ऐसे ही करने वाले हैं, जिस भी डोर को नॉक करूंगा मैं, जिस भी डोर को नॉक करूंगा वहां पर ही ऐसा होगा। तो बोगी मैन का मतलब होता है एक डरावना बंदा इस तरह का, मतलब जो आपको आपको लिमिट करने के लिए हो, जो आपको कहते हैं ना कि आप ओवर पावर करने के लिए हो इस तरह का। तो उसके मन में ऐसी भावना थी कि कोई ऐसा बंदा आएगा और ऐसे मुझे लिमिट कर देगा, मेरा सामान नहीं बिकेगा। तो उसके कई सारे दिनों के बाद ना जब उसका हुआ कोई उसका कन्वर्ट नहीं हो पाया वो सेल उसका, वो एक भी चीज नहीं बेच पाया, तब उसके जो ऑर्गेनाइजेशन का जो मैनेजर था ना उसने बताया कि ये तुम्हारा खाली एक परसेप्शन है, कोई बोगीमैन नहीं होता, किसी भी डोर के बिहाइंड कोई भी ऐसा इंसान नहीं होता कि जो आपको डराएगा, वो डर जो है ना वो आपके मन के अंदर ही है, वो कहीं ना कहीं आपका एक मेंटल ब्लॉक है जिसको आपको रिमूव करना है, और रिमूव करके आपने इस प्रोडक्ट को बेचने जाना है, आपने कोई इंसान आपको लिमिट करने के लिए नहीं खड़ा हुआ, अगर उसको पसंद होगा तो वो लेगा, क्या होगा ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, मना कर देगा लेने से ठीक है आप फिर नेक्स्ट डोर जाना, लेकिन इस डर के कारण हो सकता है नेक्स्ट डोर वाला इंसान लेना चाहे आपका सामान लेकिन वो नहीं लेगा क्योंकि आपके मन में जो डर है ना वो डर आपका कम्युनिकेशन अच्छा होने ही नहीं देगा, आप अपने प्रोडक्ट के बारे में उसको समझा ही नहीं पाओगे। आपको पता है सेल्समैन जो होता है ना उनको बहुत ट्रेनिंग दी जाती है, उनको ट्रेन किया जाता है किस तरह से वो अपने प्रोडक्ट को बेचे जाकर, तो अगर आपकी ट्रेनिंग सारी की सारी जीरो हो जाएगी आपके फियर के कारण। सो उन्होंने बोला मैनेजर यू हैव टू कम आउट ऑफ दैट फियर, और जब आप उससे निकलोगे तभी आप अपने जीवन में कोई सेल को कोई सेल कर पाओगे, अपने प्रोडक्ट को बेच पाओगे दूसरे को। तो उस इंसान ने भी इसके बारे में काफी सोचा, उसको लगा ठीक है, उसने अपने माइंड को डिटर्मिन कर लिया, क्योंकि जो हमारा वही अगेन वो साइंटिफिक बात आ जाती है, जो हमारा एमिग्डाला वाला ब्रेन है ना वो पता है क्यों बना हुआ है, जैसे हम लोग प्रिमिटिव थे पहले ही, हम लोग एप थे, एप से पहले भी हम लोग ना छोटे छोटे वो थे, रैबिट साइज के एनिमल्स थे, पहले की बात बोल रही हूँ मैं, मिलियंस ऑफ इयर्स पहले की बात बोल रही हूँ, तो हम लोग जैसे गुफाओं में रहते थे, नीचे जमीन के नीचे वगैरह रहते थे, तो उस टाइम से क्या है ना हमारा जो एमिग्डाला है ना उसमें फियर, तब तो हमारा फियर ऑफ फ्लाइट, तब हम लोगों को दिमाग से पढ़ना लिखना नहीं होता था, नौकरी पे नहीं जाना होता था, खाली सर्वाइवल वॉज द इश्यू कि हमने सर्वाइव कैसे करना है। तो सर्वाइवल वाला इश्यू जो था ना उसके लिए हमारे दिमाग में ये फियर्स हमारे एमिग्डाला से आते हैं, कि ये जो फियर है ना कि कोई इंसान जो है हमारा खाना ना खा ले, क्या हमें खाने को मिलेगा कि नहीं, कोई हमारा शिकार ना कर ले, है ना, ये वाली फीलिंग के कारण ये फियर्स आते हैं। लेकिन अब तो हमारे उन्होंने कोई फियर नहीं है ना, तो अब हमारे मन में क्या होता है कि अब हम लोगों को वो वाले फियर्स नहीं है कि कोई हंटिंग कर लेगा हमारा, कोई ऐसे कर लेगा वो ऐसे कर लेगा, अभी क्या है हमारे दिमाग में ये जो हम लोगों के ना ये टेकन ओवर थॉट्स है ना, ये जो फियर्स है ना वो हमारे जो लाइफ को लिमिट कर देते हैं। तो हमने क्या करना है, कम्फर्ट जोन से बाहर निकलना है। तो सेल्समैन का कम्फर्ट जोन वही था कि ऑफिस में जाके काम करना, कि अपने प्रोडक्ट को कोई आसानी से बेच पाना, लेकिन आपको अगर कोई आउट ऑफ द वे जाके स्टेप लेना पड़ता है भाई लाइफ में, कम्फर्ट जोन से निकलना पड़ता है, कम्फर्ट जोन से निकलोगे तभी आप अपने ड्रीम्स के पहुंच पाओगे, है ना। तो कंफर्ट जोन से निकलने के लिए उस फियर को फाइट करके उससे निकलना बहुत जरूरी है। मन नहीं करेगा सुबह उठ के स्टडी करने का, लेकिन उठना पड़ेगा। सभी का मन करता है कि गर्मियों में एसी चला के सोते रहे, नहीं उठे, सबका मन करता है, लेकिन वो कंफर्ट, वो बेड के कंफर्ट को छोड़ के हम लोग उठते हैं ना सुबह का सेशन अटेंड करने के लिए, वो है हमारा एक और कंफर्ट जोन से बाहर आना, एंड वी आर क्वाइट गेटिंग प्रो इनटू दैट। इसी तरह से इस इंसान ने भी सोचा कि मुझे जाकर बेचना है, उसने अपने फियर को फाइट किया, और तब उसको पता चला कि ये तो बिल्कुल फॉल्स चीज थी, किस चीज से डर रहा था। उसके बाद उसको जब उसने फियर को ओवरकम करके फिर उसने अपने जो प्रोडक्ट्स बेचे और बहुत ही शाइन किया उसके बाद फ्यूचर में, ठीक है। सो इस तरह से हम लोगों ने करना है, ऑफ कोर्स। यस मैम। ही लैंडेड इन द जंगल, अ चैपलेन टोल्ड मी ऑफ हिज एक्सपीरियंसेस इन द सेकंड वर्ल्ड वॉर। He had to parachute from damaged plane and land in the jungle. He said he was frightened.
but he knew there were two kinds of fear, normal and abnormal, which we have previously pointed out. He decided to do something about the fear immediately and began to talk to himself, saying, John, you can't surrender to your fear. Your fear is a desire for safety and security and a way out. He began to claim, infinite intelligence which guides the planets in their courses is now leading and guiding me out of this jungle. He kept saying this out loud to himself for 10 minutes or more. Then he added, something began to stir inside me. A mood of confidence began to seize me, and I began to walk. After a few days, I miraculously came out of the jungle and was picked up by a rescue plane. His changed mental attitude saved him. His confidence and trust in the subjective wisdom and power within him was the solution to his problem. He said, had I begun to bemoan my fate and indulge my fears, I would have succumbed to the monster fear and probably would have died of fear and starvation. Yes, now this particular experience, these are real life experiences, by the way. So this particular experience comes from a chaplain. Ab chaplain kya hota hai na ki ye jaise defense hai ya fir maan lijiye koi hum log kisi hospital mein bhi jate hai na hospital mein bhi jaakar dekhna ek prayer ki jagah hoti hai hamare jaise maan lo mandir hote hain jo wahan par puja paath kar sakte hain matlab hota hai na ki pray karne ke liye churches bhi hote hain kai jagah cross bana hota hai kai aise hospitals hote hain na wahan par sari cheeze ek saath hoti hain to ye chaplain jo hai na matlab wo kis liye hote hain na ki war mein jo hai war mein sabhi insano ko रिलीजन एक्चुअली बेसिकली क्या करता है रिलीजन हमें सपोर्ट देता है ड्यूरिंग बैड टाइम्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है कई फिल्मों में नहीं देखा कि वो घंटी बजाते हैं वो कहते हैं भगवान के मंदिर में जाके आप पहले कभी भी नहीं आया आज मैं आपसे एक चीज मांगने आया भगवान आज तक कभी नहीं मांगा था तो जब ऐसा सिस्टम होता है ना जब ऐसा सिचुएशन होता है हमारी लाइफ में तब हम लोग मांगते हैं और वो सिखाता कौन है पुजारी से बताता है किस तरह से पूजा करनी पाठ करनी तो दिस वॉज अ चैप्लिन इट्स अ चैप्लिन एक्सपीरियंस वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे अब उनको वहां पर जाके अपने जवानों को या डिफेंस वाले जितने भी लोग थे जो वॉरियर्स थे उनको समझाना था कुछ था तो अचानक उस टाइम पे ना उनको ऐसे सिचुएशन वॉर लाइक जो कंडीशंस होती है ना उसमें हमारे लिए जा पाना तो मुश्किल होता है ना तो उनको ऐसे ही ड्रॉप किया जाता है प्लेन से तो इस चैप्लिन को भी वहां से प्लेन से ड्रॉप किया जा रहा था जैसे उसको ड्रॉप किया ना तो वो जंगल में पहुंचा अब जंगल में तो आपके जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं आप रास्ता खो सकते हो अपना तो इस तरह के फियर्स तो आपको आएंगे जो कि नेचुरल फियर है आप एक तो गिर रहे हो ऊपर से तो गिरने का फियर तो है ही जो कि इनबॉर्न फियर है ही आपका दूसरा जंगल में ऐसे जंगली जानवर भी होते हैं उससे भी फियर हो सकता है आपको तो ये चैप्लिन कहते हैं कि जैसे ही मैं उतरा ना वहां पर तो मेरे अंदर फियर्स है एबनॉर्मल फियर्स भी थे और नॉर्मल फियर्स भी थे नॉर्मल फियर्स क्या है कि मुझे अगर कोई जानवर अगर खा जाए तो या अगर मैं गिर गया और चोट लगी मैं चल ही नहीं पाया तो अगर मैं अपना रास्ता नहीं ढूंढ पाया तो है ना ये तो इफ दैट इफ दिस हैपेंस तो ये उसके दिमाग में भी आता रहा इफ दिस देन व्हाट है ना तो उसने क्या किया ये जो लिमिटिंग फैक्टर्स जो आ रहे थे जो उसके पाथ को लिमिट कर रहे थे जो उसके रास्ते में सबसे बड़ा डेटरेंट बनने की कोशिश कर रहे थे तो उन्होंने किस तरह से इतनी अच्छी बात बोल के एक एफर्मेशन उन्होंने अपने आप को बोली उसके बाद ये अपनी जो स्टोरी है ना आप बीती है ना डॉक्टर मर्फी को सुना रहे हैं कि इस तरह से उस टाइम मैंने डील किया तो उन्होंने आपने अपने आप को कहा कि जॉन यू कैन नॉट सरेंडर टू योर फियर तुम अपने डर के आगे सरेंडर नहीं कर सकते तुमने तुम्हारा रिलीजन ने तुम्हें ये नहीं सिखाया कि तुम अपने डर के आगे हार जाओ हारना नहीं है हमने अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी के बारे में सोचना है यही सोचा उन्होंने और इस तरह से उन्होंने अपने आप को पहले असर्टेन किया कि भाई इट्स एवरीथिंग इज गोइंग टू बी फाइन फिर अपना जो है ना उसने सरेंडर कर दिया भगवान के ऊपर क्योंकि वो स्पिरिचुअल थे काफी ज्यादा वो चर्च के पादरी थे डिफेंस में एक प्रीस्ट थे पादरी थे तो उन्होंने उनको सरेंडर कर दिया कि आपने मुझे गाइड करना है इनफाइनाइट इंटेलिजेंस गाइड मी अगर आप प्लैनेट्स के आपने देखा ना मतलब कितना खूबसूरत बात उन्होंने कही है ये कि प्लैनेट्स जो है ना जो सन के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहे हैं वो एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में ही करते हैं राइट
वो अपनी ऑर्बिट को छोड़ के, अब अर्थ जो है अपनी ऑर्बिट को छोड़ के मार्स के ऑर्बिट में नहीं चला जाएगा, या मार्स जो है अपने ऑर्बिट को छोड़ के मरकरी के ऑर्बिट में नहीं आएगा, राइट? तो ये जो सारी की सारी शक्ति है, ये जो ब्रह्मांड की इतनी असीम शक्ति है जो कि सारे के सारे प्लैनेट्स को चला रही है, वो क्या मुझे नहीं चला सकती? तो उन्होंने सरेंडर करा उसके ऊपर, भगवान की शक्ति के ऊपर, या जो उनके जो परमात्मा जिनको भी वो मानते हैं उनके ऊपर, हम लोग ये मानते हैं हमारा माइंड इज द ग्रेटेस्ट गॉड, तो उनके ऊपर उन्होंने सरेंडर किया, अपना पाथ उनको, रास्ता उनको मिलता गया। वो जंगल से बाहर भी आए, जिस काम के लिए वो गए थे उस काम को उन्होंने पूरा भी किया, अपने फाइट, अपना जो फियर था उसको फाइट करके बहुत अच्छे जोन में वो आए, एंड इस तरह से उन्होंने उस पर्टिकुलर सिचुएशन को डील किया। तो किसी भी चीज में सक्सेस पाने के लिए हमें अपने फियर से आगे जाना पड़ेगा। उनका कंफर्ट जोन क्या हो सकता था? उनका कंफर्ट जोन ये हो सकता था कि ये वो गिव अप कर सकते थे कि नहीं भाई, मुझे तो पैराशूट लेके नीचे नहीं जाना, मुझे तो प्लेन में ही रहने दो, मुझे नहीं जाना सबको समझाने के लिए क्या करना है समझा के, वो उनका कंफर्ट जोन था। लेकिन ही इवेंचुअली केम आउट ऑफ दर कंफर्ट जोन, और उन्होंने अपने माइंड में ये असर्टन कर लिया कि मुझे इस चीज से, इस लिमिटिंग फैक्टर से आगे निकलना है, इस ऑब्स्टैकल को फाइट आउट करके मुझे अपने गोल की तरफ जाना है। अभी मेरा शॉर्ट टर्म गोल क्या है? उन जवानों को ठीक करने का, उन जवानों को सपोर्ट करने का जो वहां पर फाइट कर रहे हैं, जो वॉर फ्रंट में है, उनको मुझे ठीक करना है, उनको मुझे बूस्टअप करना। तो मेरा अभी का गोल यही है। अभी मुझे अपने कंफर्ट जोन, जो कि मेरा अभी प्लेन के अंदर है, उस कंफर्ट जोन से निकल का पैराशूट लेके मुझे जंगल में जाना ही पड़ेगा उनको गाइड करने के लिए। तो उन्होंने इस बात को सोचा, अपने कंफर्ट जोन से निकल कर आए, और वो फिर सक्सेसफुल हुए। इसी तरह से डॉक्टर मर्फी कहते हैं कि इस तरह से हम लोग अपनी जितने भी फियर्स हैं उस पर काबू पाकर, उसको फाइट कर हम लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं, बढ़ना चाहिए हमको, और अपने ड्रीम को अचीव करना चाहिए। ड्रीम को अचीव करने का रास्ता हमारे लिए बहुत ज्यादा सिंपल कभी भी नहीं होता, बहुत टाइम पे हम लोगों ने अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है हम लोगों को। अब ये प्रैक्टिसेस करने किसको अच्छी लगती हैं, आप मुझे ये बताइए। हम में से अभी 96 जने हैं यहाँ पर, क्या हम 96 के 96 लोग हम लोग सारे के सारे प्रैक्टिसेस कर रहे हैं? क्योंकि हमारा कंफर्ट जोन तो हमें उस चीज की इजाजत नहीं देता ना बहुत लोगों को, कि क्या होगा प्रैक्टिस करने से, चल ना यार सोते हैं, क्या होगा लिखने से अपने आप को थका के, मैंने तो मन में सोच ही लिया है, मैं तो अपने ग्रेटिट्यूड के जोन में हूं ही, मैं सबको थैंक यू बोलती हूँ, मैं तो ये करती हूँ, मैं तो वो करती हूँ। लेकिन नहीं, हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के उसको जॉट डाउन करना पड़ेगा, जो भी प्रैक्टिसेस रोंडा वन बता रही हैं। इसीलिए तो हम ये बुक्स बार बार पढ़ रहे हैं ना, ताकि हमें ये सब चीजों के बारे में पता चले, तब हम लोग अपने ड्रीम्स तक पहुंच पाएंगे, है ना। तो हमें उस पर्टिकुलर पोजिशन में भी अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा, आकर हम लोगों को उस चीज को इंडल्ज, अपने फियर्स से हम लोगों को लड़के उससे बाहर निकल के उनको डिफीट करके तब हम लोग अपने ड्रीम्स तक पहुंचते हैं, है ना। तो हमें यही करना पड़ेगा। तो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैम हम लोगों को बार बार ये बात बोलती हैं, और मैम तो किस तरह से एग्जाम्पल सेट करती है ना, कि मैंने ये वाला जो कंफर्ट जोन था मेरा और मैं इससे बाहर निकली, इस तरह हम भी सभी निकल सकते हैं, है ना। तो इस बारे में हम लोगों ने आज पढ़ा। तो इट्स ऑलरेडी 7:05। थैंक यू सो मच मीतू मैम इतने अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए। सो हम लोग इतना ही पढ़ेंगे आज, ठीक है। और आपको एक और स्टोरी बता देती हूँ, अभी ना टाइम तो हो गया है, पर एक छोटी सी स्टोरी और बता देती हूँ। एक छोटा सा बच्चा था, हम लोग बच्चों को बहुत लिमिट कर देते हैं उनका ना, तो बहुत अच्छा फुटबॉल खेलता था, बहुत ही शानदार प्लेयर था फुटबॉल का। तो फुटबॉल खेलता था, 2-3 साल की उम्र से वो फील्ड में जाके फुटबॉल खेलता था, बहुत मजे आते थे उसको। जब वो फुटबॉल खेलता ना, तो उसके पेरेंट्स भी उसको देख देख के बहुत खुश होते थे कि यार बहुत अच्छा खेलता है। तो उसको बड़े होकर ना वो क्लब में लेके गए कि भाई हमारे बच्चे को हम एनरोल करवाना चाहते हैं, इसको फुटबॉल में बहुत इंटरेस्ट है। तो उन्होंने देखा कि वाकई जो क्लब वालों ने, जो मेंबर सिलेक्शन कमेटी के थे, उन्होंने देखा कि वाकई ये बच्चा तो बहुत अच्छा खेलता है। तो उसको देखा, जब उसको खेलते हुए देखा ना फील्ड में, बाकी सब जितने बच्चे थे ना उनसे काफी शॉर्ट हाइट था उसका, काफी छोटा हाइट था उसका। तो उनको लगा कि इतना छोटा हाइट का बच्चा फुटबॉल खेल रहा है, तो देयर मस्ट बी सम प्रॉब्लम विद हिम, मतलब कैसे, मतलब इतना छोटा बच्चा कैसे आगे जा पाएगा अगर हम लोग उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो उन्होंने सोचा कि डॉक्टर को दिखाते हैं। तो डॉक्टर ने क्या बताया कि भाई हाँ भाई, ये बच्चा जो है ये नॉर्मल नहीं है, दिस पर्टिकुलर बच्चा पैदा ही हुआ है एक हार्मोनल प्रॉब्लम के साथ, एक हार्मोनल डेफिशिएंसी के साथ पैदा हुआ है ये बच्चा।
तो नहीं, ही कैन नॉट गो ऑन विद हिज पैशन ऑफ फुटबॉल. तो लेकिन वो बच्चा ना, उसका तो ड्रीम आगे था. ये जो फियर उसके मन में डाल दिया था, जो कि एक्चुअली रियलिटी भी था, उसके मेडिकल रिपोर्ट्स के हिसाब से वो रियलिटी था वो फियर, लेकिन फिर भी अपने ड्रीम्स को उस बच्चे ने ऊपर रखा और उसके लिए काम करता गया. जितनी मेहनत हो सकती थी उतनी मेहनत उसने करी, अपने ड्रीम्स को करा. उसने उस फियर को लिमिट नहीं कर, मतलब लिमिटिंग फैक्टर नहीं बनने दिया उसने बचपन से, है ना. और उसने अपने उस लिमिट, उसके साथ फाइट किया अपने फियर के साथ. और आपको पता है वो इतना ज्यादा अच्छे से हर एक बंद, जो उससे डबल डबल हाइट के बच्चे भी थे ना, उनको डिफीट करता गया. हमेशा उन्होंने स्ट्राइकर के हिसाब से खेला, हमेशा वो इतना अच्छा खेला कि उनका फिर सिलेक्शन कमेटी को चूज करना ही पड़ा. और वो इंसान जाके बाद में, आपको पता है वो 7 times वर्ल्ड चैंपियन रह चुका है. आज के डेट में हम लोग उसको मेसी के नाम से जानते हैं, लियोनेल मेसी सभी जानते हैं हम लोग उनको. हम लोगों को ये भी पता है अर्जेंटीना जब जीती थी ना, तो फील्ड में सारे के सारे जो खिलाड़ी है ना, वो लंबे लंबे लगते, मेसी छोटे लगते थे. एक्चुअली ही वॉज बॉर्न विद दिस डिफिकल्टी और ये फियर था उन, लेकिन उन्होंने उस फियर से निकले, अपने ड्रीम पर फोकस किया और अपने ड्रीम को फिर अचीव किया. इतने सालों के बाद उन्होंने अपना दिलवाया अर्जेंटीना को गोल्ड, राइट. तो इसी तरह से हम लोगों ने भी अपने फाइट से डील करना है, अपने फियर से डील करके, सॉरी, हमें फाइट करना है, अपने गोल की तरफ पहुंचना है. ये दोनों की दोनों प्रैक्टिसेस है ना, ये वाले जो मेंटल प्रैक्टिसेस हैं जो डॉक्टर मर्फी बताते हैं, ये हम लोगों को मेंटल प्रैक्टिस देते हैं, ये इस तरह से करनी होती है. आप कितने अच्छे अच्छे एग्जाम्पल देके हमारी लाइफ को सुधारने की कोशिश कर रही है. और दूसरी तरफ रोंडा बर्न तो फिर वो इसी चीज पर डील कर रही है कि किस तरह से हम लोग अपने लाइफ को, अपने ड्रीम्स को अचीव कर सकते हैं, जो अपने लिमिटिंग फैक्टर्स को उनको हटा के, जो रोड़ियां होती हैं, जो डेटरेंट्स होते हैं, जो ऑब्स्टिकल्स होते हैं हमारे ड्रीम लाइफ को अचीव करने के लिए, उसको हटा के किस तरह से हमने वहां पहुंचना है, हर हालत में पहुंचना है. और रोंडा बर्न जैसे बता रही है, ग्रैटिट्यूड है ना, ग्रैटिट्यूड करके और अपने गोल की तरफ नजर रख के हम लोग ये कर सकते हैं. यस, सो बाय दिस वी कंक्लूड आवर सेशन टुडे. एंड नाउ ज्योति, ज्योति's हैंड इज रेज, सरोज जी का भी हैंड रेज है. तो किसी भी किसी को भी कोई क्वेरी हो तो प्लीज गो ऑन एंड आस्क मी, आई एम हेयर टू आंसर यू. और कोई भी शेयरिंग्स हो, कुछ भी, हम लोग, अगर आप में से कोई भी अगर इसमें कुछ ऐड करना चाहते हो अपने एक्सपीरियंस, तो प्लीज आप लोग ऐड कर सकते हैं. यस ज्योति बोलो. सॉरी मैम, वो मिस से हो गया. थैंक यू. सॉरी. ओके, लाइक आपका हैंड गलती से रेज हो गया था क्या? हाँ, गलती से. हाँ. अच्छा, कोई बात नहीं. सरोज जी, आप कुछ बोलना चाहते हैं? सरोज जी. यस मैम. आप प्लीज अपना कैमरा ऑन कीजिए, आपको देख के बहुत खुशी होती है. आपको देख के खून बढ़ जाता है हमारा, आधा आधा किलो का पक्का. ये ऊपर एरोप्लेन जा रहा है ना, तो उसकी वजह से आवाज ऐसी हो रही है. अच्छा, ओके. हाँ जी सरोज जी बोलिए. ये जो आज आपने चैप्टर पढ़ा ना, जो बताया, उससे एक रिलेटेड मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था जो मैं शेयर करना चाहती हूँ. मतलब जो आपने कहा ना कि कोई पर्सन जिसके साथ आपके कॉन्फ्लिक्ट हो तो उसके बारे में कुछ अच्छा सोचा जाए तो वो चीजें हैं रिजॉल्व हो जाती हैं. तो मेरी तो मेरी एक रिलेटिव थी जिसके साथ मेरा रिलेशन कभी बहुत अच्छा था, और बीच में काफी सारी चीजें ऐसी आई कि सब कुछ खराब हो गया और मुझे लग नहीं रहा था कि दोबारा कुछ अच्छा कभी हो पाएगा ना. तो मैंने सोचती थी कि ये नहीं, अब नहीं, दोबारा कभी नहीं, और मैं कभी इससे बात नहीं करूंगी, और अब हम आपस में कभी मिलेंगे. फिर उसके बारे में ना, आप जैसे बोलते हो कि कोई तो किसी में कोई अच्छी चीज होगी ना. हाँ, तो मैं उसके लिए हमेशा ये सोचती थी कि यार वो उसका सेंस ऑफ ह्यूमर कितना अच्छा था. जब हम बात करते थे वो मिमिक्री बहुत अच्छी किया करती थी, किसी की भी मिमिक्री करती थी तो मैं बिल्कुल बस हो जाती लाफ्टर, मतलब मेरा पेट दुखने लग जाता था. तो हमेशा उसी चीज को ही याद करती रहती थी मैं, कि चाहे कैसी भी है वो बिचिंग करती है मेरे लिए, अच्छा नहीं सोचती है, जो भी करती है, बट मेरे को उसका लाफ्टर हमेशा याद रहता था. और मैं बहुत उसको मतलब अकेले में भी चलते चलते एंजॉय करती थी कि उसने इस टाइम पे ये बात कही थी, हम कितना हंसे थे, उसने इसकी नकल उतारी थी, वो हम कितना हंसे थे, है ना. तो ये सोचती रहती थी और मैं कहती थी चल ठीक है ना, जब वो अपनी जगह पे है खुश रहे, मुझे नहीं नहीं तो ना सही, है ना. बट मेरे इसी वाइब से ना, जो मैं उसके उनके लिए सोचती थी, है ना,
तो उसने एक दिन मैजिक किया, किसी जगह पे वो मुझे मिली और वो उसने मुझे ऐसे गले लगा लिया और वो मतलब इतना ज्यादा कि सब कुछ एक सेकंड में सब कुछ धुल गया, मुझे एक भी ग्रेजी कोई उसके लिए कोई शिकायत ही नहीं रही। और फिर मैंने सोचा आप जैसे आज का ना, तो इस चैप्टर से मैं खुद को रिलेट कर रही हूँ कि कोई इंसान कितना भी खराब हो उसमें कोई ना कोई चीज तो अच्छी होती है। जैसे मेरे हस्बैंड के साथ मेरा कभी झगड़ा होता था ना, तो मैं सब कुछ भूल जाती थी, अगले पिछले सब, और मैं ऐसे बस फिर एक चीज में याद करती थी कि ये बंदा दूसरों के लिए कैसे लड़ पड़ता है, कैसे किसी की हेल्प कर देता है आउट ऑफ द वे जाके। पर उसी चीज से फिर मैं ऐसे सारे झगड़े भूल जाती थी। मतलब किसी ना हर एक इंसान में सच में कोई ना कोई, कितना भी कोई खराब हो, तो उसमें कोई ना कोई एक अच्छी चीज ऐसी जरूर होती है जो आपको प्लीज कर सकती है, जिसके लिए आप उसको माफ भी कर सकते हो, है ना। ये मेरी शेयरिंग थी आज। बिल्कुल बहुत खूबसूरत शेयरिंग है मैम ये, एंड आई एम रियली लाइक आई एम सो ब्लेस्ड टू लाइक आपने इस बात को अंडरलाइन कर दिया कि इट एक्चुअली हैपेंस। आपको पता है परमात्मा ने हम सभी को जन्म दिया है ना, हम सभी में हर एक इंसान में खूबियां होती हैं, कुछ खूबियां सब में होती हैं और कमियां भी होती हैं। तो हम लोगों ने ये देखना है कि जिस भी इंसान के साथ थोड़ा सा रिलेशनशिप ऐसा खटास में है तो उसमें जरूर से कुछ ना कुछ खूबियां होती हैं। मैंने आपने तो अपना एक्सपीरियंस बताया, मैंने भी कई बार अपना एक्सपीरियंस शेयर किया इस तरह से कि एक्चुअली होती है सब में खूबियां, हम लोगों को बस कहते हैं ना नजाकत से सोचना है उनके बारे में, हमने डाइव करना है उसमें से, डीप डाइविंग करके आप गोल्ड माइंस में से डीप डाइविंग करके ही तो गोल्ड नगेट्स निकालते हैं, फिर उस गोल्ड की हम लोग शुद्धि करते हैं, राइट। तो वो शुद्धि करके आप देखोगे ना कि आप एक्चुअली उनके उनमें से, जैसे आपने देखो ये मिमिक्री करना कितना एक मतलब ऐसा एक एट्रीब्यूट है जिसको हम आप बोल भी सकते थे, लेकिन आपने उस चीज पे फोकस किया है ना, और वो वाइब जो मैं आपको बता रही थी ना कि अगर वो पर्सन इज लिविंग राइट नाउ ना, तो वो वाइब्स उसके पास पहुंचती हैं जिस तरह से वो वाइब्स आपके फ्रेंड के पास पहुंची, राइट। तो उस दिन भी मैंने एक एक्सपीरियंस शेयर किया था ना, मैंने कहीं पढ़ा था, तो उस बंदे को अपने सिबलिंग के लिए, अपने ब्रदर के लिए बहुत ज्यादा नेगेटिव थे उसके माइंड में, क्योंकि वो उस बंदे ने उसको बहुत बचपन में बुली करा था, लेकिन जैसे ही उसने ये वाली प्रैक्टिस करी ना, तो इनवेरिएबली कहीं से पता नहीं आउट ऑफ द ब्लू उसके ब्रदर का फोन आ जाता है उसके पास, और उसके ब्रदर का फोन देख के वो बंदा फुट डर जाता है कि भैया का क्यों फोन आ गया भाई, ये तो वही बंदा है जिसने मुझे बहुत ज्यादा टॉर्चर किया था। लेकिन उसका फोन जब आता है ना, उसका फोन उसको सॉरी बोलने के लिए आता है कि सॉरी भाई मैंने तेरे साथ बहुत गलत किया बचपन में। तो ऐसे ये जो रिलेशनशिप है ना, ये जो रिलेशनशिप वाली प्रैक्टिस है ना, ये इस तरह से आपके रिलेशनशिप को सुधारती है ना। मतलब यू कम इन टर्म्स विद व्हाट एवर हैपेंड टू यू, उस इंसान को याद करके आपको पेन नहीं होता है फिर। एंड सरोजी आई एम सो प्राउड ऑफ यू, आपने ये बात शेयर की हमारे साथ, थैंक यू सो मच। थैंक यू या कोई और शेयरिंग है हमारे पास आज, या फिर हम लोग कंक्लूड करें? आई गेस नहीं होंगी शायद। हाँ, गुड मॉर्निंग। ओ हाय दीपा। हाय, गुड मॉर्निंग। बस छोटी शेयरिंग है पर मेरे लिए तो बहुत पावरफुल है कि कल सारी शेयरिंग्स बड़ी होती हैं दीपा, यू नो। थैंक यू। तो फिर मेरे घर की मेड है, तो फिर वो क्या अपना वो मेड भी कभी कभी ऐसे सब काम करते हैं तो हमारी फैमिली मेंबर जैसे हो जाते हैं। आप म्यूट हो गए हो दीपा, एक बार अनम्यूट कर लो अपने आप को। अच्छा हाँ, सॉरी सॉरी। अच्छा अगेन दीपा यू गॉट म्यूटेड, जस्ट अ मोमेंट। हाँ आप बोलो। अच्छा ओके। हाँ तो फिर कल उसका झगड़ा उसके हस्बैंड के साथ हुआ था, तो फिर वो वहीं पे चली गई थी, मुझे भी फोन किया कि मैं जा रही हूँ ऐसे। वो बहुत तो मैं भी फिर गई, मैंने भी यहाँ वहाँ देखा कि नहीं उसके घर को के भाई कहाँ है क्या हुआ एकदम से। तो फिर मैंने फिर सब कर लिया पूरे दोपहर को, फिर शाम को फिर लेके बैठी ग्रेटिट्यूड जर्नल, और फिर मैंने यूनिवर्स को बताया कि जहाँ भी है और वो सेफ रहे, उसको ऐसे उल्टे खुलटे के वो ख्याल नहीं आया कि मैं ऐसा कर लूं। तो फिर रात को 9 बजे उनका फोन आया कि वो यही मंदिर में है और घर पे आ रहे हैं।
मैंने फिर मैं निश्चिंत हो गई कि 7 बजे के बाद कि फिर अब तो यूनिवर्स को बोल दिया है तो फिर आप उसका ध्यान रखो और उसका माइंड डाइवर्ट करके उस पर घर पे ले आओ. मैंने तो देख लिया जहां जाना था. तो फिर दैट्स. और दूसरा है कि मेरा छोटा सन है 11 बरस का, तो फिर वो क्या कभी उसके क्लास होते हैं और कभी नहीं होते ना, तो फिर बारिश है तो नीचे वो बच्चे खेलने नहीं आते. तो उसने बोला आज तो मम्मा मेरी हॉलीडे है कितने दिन के बाद, तो फिर बच्चे नहीं आएंगे. मैंने बोला बैठो, फिर उसकी आंख बंद करवाई और मैंने उसको ऐसे विजुलाइज कराया कि भाई आप बोल दो यूनिवर्स से थैंक यू 3 बार कह के बोल दो कि भाई सब मेरे फ्रेंड्स 1 आवर में आ रहे हैं और मैं खेलने जा रहा हूँ. तो फिर दैट्स ट्रू प्रिया, वो फिर लिटरली 45 मिनट में सब बच्चे आ गए और उसको बोला. तो उसका भी वो स्ट्रेंथन हुआ ना रिलेटेड टू ग्रेटिट्यूड कि उसको मुझे भी उसका वो हक करके गया कि मम्मा आपने बोला था मेरा होगा. तो फिर वो उसका स्ट्रेंथन हुआ कि नहीं मैंने किया तो फिर वो हुआ था. वो मेरे लिए बहुत चीज बड़ी थी. तो फिर लाइक दिस वो जो यूज करते फिर हमारा भी फेथ ऐसा होता है कि नहीं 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 पक्का वो भी आता है. तो फिर वो खेल के आया, फिर आया और इतना खुश हो गया कि मेरा मम्मा हो गया, सब फ्रेंड आ गए. तो फिर ऐसे हमारे काम बढ़िया निकलते हैं. थैंक यू प्रिया फॉर अमेजिंग सेशन. थैंक यू सो मच दीपा. ये रियली इतनी पावरफुल है, मतलब ये छोटी बात नहीं है. आपने अपनी मेड के लिए जो सोचा है वो उस चीज को विजुलाइज किया. आपको पता है ये छोटे छोटे बिल्डिंग ब्लॉक्स के कारण ही तो हमारे ग्रेटिट्यूड का जो जो बिल्डिंग है वो खड़ा होगा, राइट? तो ये छोटे छोटे जो ब्लॉक्स है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. मतलब आप ये देखो कि आपने एक एल्केमिस्ट का काम किया, आपने किसी और के लिए अच्छा किया, राइट? किसी और के लिए अच्छा सोचा. मेड हमारे घर का बिल्कुल हमारे घर का हिस्सा है, लेकिन कई बार हम लोग नहीं सोच पाते हैं वैसा. लेकिन आपने सोचा, आपने उन मतलब वो बिल्कुल सेफ है, आपने भगवान से प्रे किया. बहुत बड़ी बात है. थैंक यू सो मच फॉर दिस. एंड ऑब्वियसली बच्चों के लिए, बच्चों के आगे जब एग्जाम्पल्स आ जाते हैं ना, जब उनकी कोई भी ड्रीम फुलफिल होने दिख जाते हैं ना कि हाँ छोटा सा गोल है मेरा आज का, ये फुलफिल हो गया, वाओ, मतलब वो फिर फेथ ना और भी स्ट्रेंथन हो जाता है. बिल्कुल राइट. और इसी तरह से हमारे ड्रीम्स भी हैं. हम लोग क्यों ये प्रैक्टिसेस कर रहे हैं? इसीलिए तो कर रहे हैं ताकि हम लोग ड्रीम्स अचीव कर पाए. अपने एक ड्रीम अचीव होगा ना तो हम लोग दूसरा ड्रीम लिखेंगे. तो हम लोग दैट कीप्स अस गोइंग, यू नो, दैट कीप्स अस मूविंग टुवर्ड्स द पाथ ऑफ द ग्रेटिट्यूड. बहुत इंपॉर्टेंट है ये. थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग. आपने जो बोला ना सबके लिए मैजिक क्यूब ही था, वो मैम तो बोलते हैं फिर भी एकदम से, मैंने भी अभी मेरा फोन आया था फिर वीडियो, तो फिर मैजिक क्यूब निकला के भाई कम्फर्ट जोन से बाहर आओ और फिर करो. आपने जिस तरह से को होस्ट बन के आज हेल्प करी है. मैंने लास्ट मोमेंट में सर को बोला कि सर कैन यू बी दिस, सर ने बिल्कुल अच्छे से बोला कि बिल्कुल. मैंने कहा विदय यू विल बी जॉइनिंग, सर या. And really, thank you from my heart. Thank you so much, sir. And thank you so much to each and every one of you. May you have a blessed and blissful day. Thank you so much, Priya. Love you. Thank you, Priya. Thank you so much. Thanks a lot. Okay. Bye-bye. And do not forget to do the practices, huh? Okay. Bye-bye. Thank you. Bye.